प्रवीण चौहान। सो इस वीडियो में आज आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ एक ब्लूटूथ स्पीकर के बारे में। ऐसे तो मार्केट में बहुत सारे स्पीकर्स है, बट मुझे ये स्पीकर काफी अच्छा लगा और इसके स्पेसिफिकेशन बहुत अच्छे हैं और मैंने सोचा कि आपको मैं ये इस बारे में शेयर करूँ, तो इसलिए मैंने आज ये वीडियो बनाया है। सो गाइस लेट्स डू इट। सो गाइस ये है वो ब्लूटूथ स्पीकर जो मैंने ऑर्डर किया था, ये आज ही डिलीवर हुआ है। सो अभी हम इसे अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे अंदर क्या क्या है। ये है इसकी पैकिंग गाइस, बहुत अच्छी तरह से पैक किया है इसे। ये है इसका बॉक्स, साउंड बोर्ड SB571, क्रिस्टल क्लियर, हाई नोट, क्रिस्पी माइड रेंज, डायनेमिक डीप बेस, वायरलेस स्पीकर भी लिखा है यहाँ पे। तो आइए आज इसकी स्पेशल फीचर्स देखते हैं इसके। ये वायरलेस है, इसमें डायनेमिक डीप साउंड है, बिल्ट इन माइक भी दिया हुआ है और इसकी बैटरी चलेगी, आपको प्लेबैक मिलेगा 12 घंटे तक। इसमें आप 3.5 mm का ऑक्स भी लगा सकते हैं। क्रिस्टल क्लियर साउंड, प्रीमियम 6+6 वोल्ट के 2 स्पीकर्स दिए हैं इसमें। 2000 mAh की बैटरी है, लार्ज 40 mm लाउड ड्राइवर्स है इसके अंदर। हैंड्स फ्री कॉलिंग भी हो सकता है, आप इससे कॉल भी कर सकते हैं। सो आइए इसे खोलते हैं। काफी अच्छी पैकिंग दी है इसकी। इसे साइड में रखते हैं और इसके अंदर क्या है, इसके अंदर हमें दिया गया है एक ऑक्स और एक USB पोर्ट जिससे हम इसे चार्ज कर सकते हैं। और यह है इसकी गाइड बुक, कंट्रोलिंग एंड ऑल दिखाया है इसमें। इसे अभी साइड में रखते हैं। सो गाइस ये है वो स्पीकर साउंड बोर्ड की तरफ से। इसके आप देख सकते हो कितने अच्छा से इसको डिजाइन किया हुआ है। डायमंड फिनिश दी है इसके ऊपर और इसके पीछे दिया है ऑक्स इनपुट, चार्ज करने के लिए आपको पोर्ट दिया है और ऑन ऑफ का बटन। और इसके ऊपर की साइड देखेंगे तो आप कॉलिंग के लिए है रिवाइंड, पॉज, फॉरवर्ड एंड वॉल्यूम प्लस माइनस। सो इसे हम ऑन करते हैं। जैसे हम इसे ऑन करते हैं इसमें ब्लू लाइट आती है, काफ़ी अच्छी है क्वालिटी इसकी। सो अभी हम इसका साउंड चेक करेंगे कनेक्ट करके ब्लूटूथ से। Connected. तो अभी इसने ब्लूटूथ जो है कनेक्ट कर दिया है मैंने। तो अभी इसका साउंड देखते हैं कैसा है साउंड। सो अभी देखते हैं इसका साउंड कैसा है। Everybody fucking jump!
सो गाइस, आपने इसकी साउंड क्वालिटी देख ली है, तो मुझे तो काफी अच्छी लगी इसकी साउंड क्वालिटी। क्लियर साउंड है, बेस भी है, तो मेरे हिसाब से तो ये वर्थ है, मैंने जितना इसके ऊपर स्पेंड किया है मनी। सो गाइस, मैं तो बोलूंगा कि मार्केट में बहुत सारे आते हैं ब्लूटूथ स्पीकर, बट उसमें से मुझे काफी अच्छा लगा और साउंड की क्वालिटी बहुत अच्छी है इसकी। सो गाइस, मैं तो इसको थम्स अप दूंगा, लाइक करूंगा। आई एम एंडिंग अप माई वीडियो हियर नाउ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज गिव अ लाइक, थम्स अप का बटन दबा दीजिए, और आपको अगर कुछ क्वेरी हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। सो टिल देन, डू व्हाट यू लव। आई एम प्रवीण चौहान, साइनिंग ऑफ।